अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर, सर्दियों के दिन हैं। कॉमन कोल्ड, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार पूरे मुल्क में फैला हुआ है। इसके लिए सबसे सस्ती और सबसे बेहतरीन दवा एक्टिफेट पी कोल्ड टेबलेट हैं। एक्टिफेट पी कोल्ड टेबलेट में 3 तरह की चीज़ें पाई जाती हैं जो कि एंटीहिस्टामिन भी हैं और एंटीपायरेटिक भी हैं, यानी ये बुखार को भी ख़त्म करती हैं और एलर्जी को भी दूर करती हैं। अगर आपको नज़ला है, ज़ुकाम है, खांसी है, गले में ख़राश है, नाक से पानी बह रहा है, आँखों से पानी बह रहा है, तो एक्टिफेट पी इसके लिए इंतहाई बेहतरीन दवा है। आप एक गोली सुबह, एक गोली शाम एक्टिफेट पी की लें और इन तमाम बीमारियों से छुटकारा पाएँ। डियर व्यूअर्स, एक्टिफेट पी लेकर कभी गाड़ी न चलाएं क्योंकि इससे गुनूदगी होने का ख़तरा है। इसके अलावा अगर आप एक्टिफेट पी बहुत ज़्यादा मिकदार में ले रहे हैं तो आपकी आंखों के आगे अंधेरा आ सकता है, आपको चक्कर आ सकते हैं और आपके दिल पे घबराहट हो सकती है। नाजरीन, एक्टिफेट पी प्रेगनेंसी में इस्तेमाल नहीं की जाती, यानी ऐसी माएँ बहनें जो प्रेग्नेंट हों वो एक्टिफेट पी का इस्तेमाल ना करें, या ऐसी औरतें जो अपने बच्चों को दूध पिला रही हों वो भी एक्टिफेट पी का इस्तेमाल ना करें। डियर व्यूअर्स, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, छींकों का आना, नाक का बहना, गले की खराश या आँखों से पानी आने के लिए एक्टिफेट पी एक बेहतरीन दवा है और ये इंतहाई सस्ती मेडिसन है जो कि इस मौसम में हर घर की ज़रूरत है। इसी के साथ हम अपनी वीडियो का इख्तिताम करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल आवासी हेल्थ क्लब को सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। अल्लाह हाफिज़।